तो चलिए शुरू करते हैं। Six and a half hours later. Five times. One, two, three. One, two, three.
mom. Papa, Papa, onde? कुछ बोलो मैं हम लोग अभी घर जा रहे हैं और बहुत इंजॉय कर लिया है और रास्ता भी बहुत खतरनाक है सांस भी नहीं ले पा रहा है इसलिए आज के लिए इतना ही इतना ही है व्लॉग